मुझसे पहले तुझे जिस शख्स ने चाहा उसने शायद अब भी तेरा गम दिल से लगा रखा हो। एक बेनाम सी उम्मीद पे अब भी शायद अपने ख्वाबों के जजीरों को सजा रखा हो। मैंने माना कि वो बेगाना पैमाने वफा खो चुका है जो किसी और की रानाई में, शायद अब लौट के आए न तेरी महफिल में और कोई दुख न रुलाए तुझे तन्हाई में। मैंने माना कि शबो रोज के हंगामों में वक्त हर गम को भुला देता है रफ्ता रफ्ता, चाहे उम्मीद की शम्में हो के यादों के चराग मुस्तकिल बोध बुझा देता है रफ्ता रफ्ता। फिर भी माजी का ख्याल आता है गाहे गाहे, फिर भी